सब्सक्राइब कीजिए एम्ब्रोज इंडिया को इस रेड बटन को दबाकर और साथ में दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आप देख पाए हमारे वीडियो सबसे पहले। हाय गाइस, वेलकम बैक टू एम्ब्रोज इंडिया, दिस इज रेहान। हाय गाइस, दिस इज गिनी। सो आज हम रिएक्शन करने वाले हैं व्हाट कैन $10 गेट यू इन इंडिया। तो ये ड्रिव बिन्स्की एक व्लॉगर है यूएसए से, ये इंडिया आए हैं और बताने वाले कि $10 से ये क्या क्या इन्हें मिल सकता है इंडिया में। तो टाइटल पढ़ के हम बहुत एक्साइटेड हो गए थे, तो हमने सोचा इस पर वीडियो शूट करते हैं। और साहिल थोड़ा सा आज बिज़ी है इसलिए वो आया नहीं है, ऑफिस में बिज़ी है। तो वीडियो देख लेते हैं, हम आगे डिस्कशन करेंगे। हियर वी गो। I'm Drew Binsky, and we're going to show you what $10 can get you in India. That's actually a lot of money. South India ka lag raha hai. Haan. Haan. Riksha bhi. ये सॉन्ग भी इंडियन यूज किया है ना। अच्छा, तमिल नाडु में ही है। मदुरई बहुत ब्यूटीफुल सिटी है एंड इट फील्स लाइक वी एंटर्ड अ न्यू वर्ल्ड। दिस इज इंडिया हाउ आई रिमेंबर्ड इट, कैओटिक स्ट्रीट्स विद नो लेन्स, होमलेस काउज ब्लॉकिंग स्ट्रीट्स, काउ ब्लॉकिंग स्ट्रीट्स, डस्ट हिटिंग यू इन द फेस जस्ट एज इंटेंस एज द हॉनकिंग हॉर्न्स पियर्स योर ईयर ड्रम्स। Got some Indian dust in my eyes. One of the things I love about India is that it's very cheap. Yehi to khoobsurti hai hamare desh ki. Then it's debatably the cheapest country in the world. $10 is 700 rupees. It's time to see what we can buy. So Azhar and us are going to get some chai tea, which is my favorite Indian treat. Usually it's a morning thing, right? All through the day. All through the day. Okay. Pura din bit jayega $10 mein. Always sets the tone of the day. Cheers, man. Chai. Chai. Good, huh? In Thailand you have chai, this like bubble milk tea famous, which, you know, with the big boba thing. It's kind of the same India taste, it's just hot. 20 rupees do chai ke, same price hai apne yahan. Same. It's called a waist tea here. It's a dhoti in North India and it's a mund in Kerala. Is it a religious thing or it's cultural? Dhoti. It's just a cultural thing. This is me becoming Hindu. I was aggressively putting it on. It's 120 rupees, which is about $1.50. So these are offerings to the goddess and they come at 50 rupees each. And it's basically just a coconut and two bananas and a little mandir jaane ki taiyari hai. Yeah, leaf with the messages. Wo wo media ne wo banda jo saath mein hai. Ha yaar. Wo usse mandir leke ja raha hai. Wow. Right, dude, that temple was awesome, but I'm hungry, man. What can we eat? So I'll take you now to get my favorite South Indian food. Okay, let's go. We are now in an auto, man. Tell me about these things. Aankhe bani hui hai auto pe. Like even if it's from 200 meters to probably 10-15 kilometers, we take autos. And it's basically a taxi. Apne yahan par green auto chalte hai. Haan, green black. US dollar would take you probably 3 kilometers. 3 kilometers. 3 kilometers for $1. You know a restaurant is good when there's no English on the menu. Restaurant is great when no English. So we just sat down and dosa, we have three delicious looking dishes here. I know what this is. Dosa famous is my favorite South Indian dish, but I'm not quite sure the other two. So what is this one? This is a vada and these are puris. Puris. Maine nahi khaya kabhi vada. Vada nahi khaya. Okay, so just rip it like this. Achha lagta hai. It's like a donut. It's like a donut. Wow. Very soft. This is a puri. Puri. I don't know how to explain it. It's like a muffin maybe. It's really thin. That's really good, man. These are all different forms of bread, right? It's just different forms of bread. Here in the dosa, you put this sauce on it. Still my favorite. Still dosa. My favorite. 1, 2, 3. 136. Three foods. So Azhar is taking me to get a very special drink. Treat. I have no idea what it is. What's in it? It's a milk-based drink and it's very unique to this city. What's it called? It's called the Jigar Tanda. Jigar Tanda. Jigar Tanda.
A little bit like caramel ice cream, very very sweet, and you got some crushed ice in here, and it's kind of like milk. Thandai type kuch hai na? Haan, uska naam hi jigar thanda. Jigar thanda. So we've only spent a little over 500 rupees, and we need to spend about 150 more to hit $10. So we're gonna find something random on the side of the street. This one, Ganesh, and one more. This is 50. A Hindu guide and a mosque, just showing the diversity of India. In total, 100 rupees we got two chais, mm-hmm. a traditional dress, two temple offerings, one tuk-tuk ride, one dosa, tuk-tuk one bada, one puri, one sweet drink, and two souvenirs for $8.88. And that's what you can get for $10 in India. Done. I'm Drew Binsky, and if you like my travel videos, please click subscribe and join me as I plan to visit every country. अच्छा व्लॉग था इनका और बहुत सारी कंट्रीज़ में घूमे हैं बट इनकी एक चीज़ सही नहीं लगी कि इन्होंने बोला इंडिया इज सो चीप इंडिया चीप नहीं है इंडिया चीप नहीं है यहाँ जो चीज़ें हैं वो चीप है हाँ वो चीज़ें जो है वो चीप है जो चीज़ें यहाँ मिलती है और ये हाँ और ये साउथ इंडिया में घूम रहे थे साउथ इंडिया की बजाय अगर ये मिडिल इंडिया में आते हैं तो मुझे लगता है इन्हें और ज़्यादा वेराइटी मिलती राइट क्योंकि वहाँ अगर अपने यहाँ ही आ जाते ना इंदौर में और सराफा जाते 700 में तो बहुत कुछ हो जाता बहुत है कुछ हो जाता राइट ऐसी ऐसी चीज़ें मिल जाती कि कल ही गए थे हम और वीडियो ओवरऑल बट अच्छा था क्योंकि $10 इन लोगों के लिए कुछ नहीं होता है जो USA से रहते हैं $10 उनके लिए बहुत छोटा अमाउंट रहता है बट हम इंडियंस के लिए डे स्पेंड कर लिया और हमारे यहाँ तो बहुत से लोग पूरा हफ्ता भी निकाल सकते हैं उसमें बिल्कुल निकाल सकते हैं तो हमारी आदत है यार छोटी छोटी बातों में खुशी ढूंढने की तो ये इन लोगों को समझ में नहीं आएगी ये चीज़ है और कुछ कमेंट्स पढ़ते हैं इस पोस्ट के जो लोगों ने किए हैं तो देखते हैं लोगों का क्या रिएक्शन है इनके वीडियोज़ पर सो पहला कमेंट है अ मुस्लिम गाय टेक्स अ क्रिश्चियन गाय टू हिंदू टेम्पल वेलकम टू इंडिया बहुत wow. सही कमेंट है क्योंकि ये जो बंदा घुमा रहा था उसको वो एक मुस्लिम था अजहर और नाम था ना हाँ अजहर नाम था उसका और वो क्रिश्चियन USA से आए हुए एक क्रिश्चियन को हिंदू टेम्पल में ले जा रहा है यही तो खूबसूरती है हमारे देश की और सेकंड कमेंट बहुत बड़ा है पढ़ना चाहिए कुछ काम का ही लग रहा है मुझे ये आई थिंक यू शुड नो वाई इट इज़ सो चीप India is the second largest producer of cotton. That is why Indian tradition clothes are so cheap. समझे Second, इन्होंने पूरे पॉइंट लिखे हुए हैं कि यार इंडिया क्यों चीप है इतना किसने बताया सचिन शर्मा ने सचिन शर्मा इनका सेकेंड है इंडिया इज सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ राइस एंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ स्पाइसेस एंड पल्सेस दैट्स वाई डोसा एंड वड़ा आर चीप तो यार हमारे यहाँ इतनी बड़ी पॉपुलेशन है और हमारे यहाँ हर तरह की चीज़ें खुद बना लेते हैं लोग तो चीप तो होना ही है ना right. अगर वही चीज़ बाहर जाएंगी तो फिर वो महंगी होकर बिकेंगी जैसे आईफोन्स जो है वहाँ USA में बनते हैं तो वहाँ पर बहुत चीप प्राइस में मिलते हैं बट यहाँ पर आते हुए उन पर इतने टैक्स लग जाते हैं कि वो बहुत ही महंगे हो जाते हैं तो सब तो यही बात है और हमारे बहुत सारे चीज़ों का प्रोडक्शन है इसलिए यहाँ पे चीप है जैसे कॉटन right. का बताया उसने कि इसलिए यहाँ पे कपड़े सस्ते चीप हैं हाँ और बताया वर्शिप मटेरियल्स हाँ वर्शिप मटेरियल्स आर फ्रॉम ट्रीज एंड प्लांट्स दैट इज़ व्हाई इट इज़ चीप सही बात है और कोकोनट वाटर का भी लिखा है इन्होंने कि कोकोनट वाटर तो साउथ इंडिया में सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होता है तो वहाँ पर तो चीप होना ही है स्पेशली केरला में तो बहुत ही ज़्यादा होता है हम जब भी यहाँ पर मिडिल इंडिया में रहते हैं हम जब भी ख़रीदने जाते हैं ना तो वो बोलते साउथ का है भैया इसलिए महंगा है साउथ का है इसलिए महंगा है उनको बहुत कम में मिल रहा है बट हमें तो महंगा है मतलब 50 रुपये में लेना ही पड़ता है तो यही था बस इस वीडियो में ओवरऑल सो वीडियो कैसा लगा आपको ये आप कमेंट करके बताइए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर देना बिल्कुल मत भूलना हाँ और अभी बेल आइकन भी ऑन करके आप नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं और कोई भी अगर आपकी डिमांड हो तो कमेंट करके बताइएगा नेक्स्ट वीडियो में टिल देन मेक लव नॉट वॉर